अस्सलाम फ्रेंड्स, मेरी आज की वीडियो मटर पुलाव के बारे में है। आज मैं आपको मटर पुलाव बनाना सिखाऊंगी। जिसके लिए मुझे चीज़ें चाहिए होंगी वो ये हैं। ये है 1 kg राइस जिसको मैंने भिगो दिया है। आप सबसे पहले राइस ही भिगोएं क्योंकि जितने ज़्यादा आपके राइस भीगे हुए होंगे उतना ज़्यादा आपका अच्छा बनेगी रेसिपी। ये मसाले हैं। ये मैंने 1 स्पून से भी कम कड़ी मसाला लिया है। ये ऑलमोस्ट 1 स्पून जो है रेड चिली पाउडर है। ये सूखा धनिया है। ये गरम मसाला है और ये नमक है। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और ये 2 चिकन क्यूब्स हैं। ये 250 ग्राम मटर हैं। और ये मैंने 1 मीडियम साइज़ का अनियन राउंड शेप में काट लिया है, रिंग्स में काटा है मैंने इसको। रिंग्स में ही इसको काटे, गलने में आसानी होती है। अब मैं आपको मटर पुलाव बनाने का तरीका बताऊंगी। तो आप देख सकते हैं कि मैंने एक पतीले में ऑयल ले लिया है। या आप देख सकते हैं इतना सा ऑयल लेना है। अब मैं इसके अंदर ये अनियन डाल दूंगी। और अब मैं इस कपड़े की मदद से इस अनियन को फ्राई करूंगी इस ऑयल में। आपने इसको बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। आपने इसको बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। आप इसको नॉर्मल ब्राउन ही रखना है। आप ऐसे इस कपड़े की मदद से इसको ऐसे फ्राई करेंगे। आप देख सकते हैं कि अब आपने इसको इतना ही ब्राउन करना है। आपने इसको बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। ये आप देख सकते हैं अनियन आपने इतना ही ब्राउन करना है। ये देखें, बस आपने इसको लाइट ब्राउन करना है। अब हम इसके अंदर मटर डाल देंगे। और थोड़ी देर में मटरों को इस अनियन और ऑयल में भूनना है। देख सकते हैं कि हमारे जो मटर हैं वो अच्छी तरह से भून हो चुके हैं। ये मैंने इसमें यखनी डाल दी है। ये जो मैंने 2 चिकन क्यूब दिए थे मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। आपने इसको इसके अंदर ही डालना है। इससे मटरों में इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब आपने इसको अच्छी तरह इसके अंदर पका लेना है। कि आप देख सकते हैं मैंने 2 चिकन क्यूब्स इसके अंदर डाल दिए हैं। देख सकते हैं कि हमारी यखनी भी अच्छे से इन मटरों में और अनियन में मिक्स हो चुकी है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। मैं पानी उतना ही ले रही हूँ जितना मैंने चावल लिए थे। आप अपने चावलों के अकॉर्डिंग पानी ले सकते हैं क्योंकि कुछ चावलों में डबल पानी डलता है। मेरे में उतना ही सेम पानी ही डल रहा है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। और इसको अच्छे से अंदर मिक्स करेंगे। अब मसाला अच्छे से अंदर मिक्स हो गया है। अब आपको इसमें राइस ऐड करने हैं। देखते हैं कि मैंने जो राइस हैं वो इसमें डाल दिए हैं। अब हम इसको मिक्स करेंगे और इसको कवर करके पकने के लिए रख देंगे। अब इसमें सॉल्ट भी चेक कर लें। अगर आपको लगता है कि इसमें कम ज़्यादा सॉल्ट है तो आप इसको कंट्रोल अभी कर सकते हैं। मैंने तो चेक कर लिया है, मेरा बिल्कुल सही है। थोड़ी देर बाद अपने चावलों को चेक कर सकते हैं कि नीचे ना लग जाएं। लेकिन आपने इसको बहुत ज़्यादा नहीं हिलाना है क्योंकि बहुत ज़्यादा हिलाने से चावल मोस्टली टूट जाते हैं और फिर अच्छे नहीं बनते। तो आपने इसको बिल्कुल हल्का हल्का हाथों से हिलाना है। आपने इसको बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से हिलाना है ऐसे। लेकिन अभी इसमें काफ़ी ज़्यादा पानी है तो इसलिए मैं इसको भी थोड़ी देर और पकने के लिए रखूँगी। देख सकते हैं कि हमारे मटर पुलाव बिल्कुल तैयार हो गए हैं। इस रेसिपी से चावल बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनते हैं और मुझे उम्मीद है आपको मेरी वीडियो ज़रूर अच्छी लगेगी। प्लीज़ मुझे मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा।